हेलो गाइज, कैसे हो आप सभी। तो आज मैं एक चैलेंज वाली वीडियो लेके आई हूँ। वीडियो ज़रा पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर लेना, और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो ये स्नीजिंग वाली वीडियो है, तो ट्राई करती हूँ। ये कमेंट आया था मुझे, उन्होंने कहा था कि आप ये वाली वीडियो बनाएं। तो वैसे चैलेंज वाली वीडियो तो मैं नहीं बनाती हूँ, अभी तक बनाई नहीं। तो आज ये वाली ट्राई करके देखती हूँ। वैसे छींक वगैरह मुझे नहीं आती है, बहुत कम आती है, लेकिन किसी ने कमेंट किया है अपना समय निकाल के हमारी वीडियो देखते हैं जो लोग, तो वो अगर कोई फरमाइश करते हैं वीडियो बनाने के लिए, रिक्वेस्ट करते हैं, तो हमें बनानी चाहिए। बहुत पहले कमेंट आया था, मैंने एक बार ट्राई की भी थी, लेकिन चैलेंज पूरा नहीं हुआ, इसलिए मैंने वीडियो नहीं डाली। आज पता नहीं पूरा होगा या नहीं होगा चैलेंज, मुझे पता नहीं। छींक मुझे बहुत कम आती है। वैसे मुझे सर्दियों में जो है, लोगों को जिससे ना सर्दी जुकाम लग जाता है, मुझे नहीं लगता, कभी भी नहीं। बहुत कम छींक आती है। ट्राई कर लेती हूँ एक बार। मिर्च को आगे से मैं इसकी नोक तोड़ लेती हूँ। इसको तोड़ने से जो है नोज में, मेरे नोज में मिर्ची लग गई है। बाप रे, अब ऐसे ही मिर्ची लगने वाली है। छींक तो पता नहीं आएगी या नहीं आएगी। मिर्ची की महक जो है आँख तक चल गई मेरी। आँख में भी, नोज पे तो लगनी है, पर आँख में मुझे मिर्ची लगने लग गई है। बिल्कुल भी एहसास नहीं हो रहा कि मुझे छींक आएगी। लग तो ये रहा है कि नहीं आएगी। वीडियो मैंने बनानी थी तो मैं बना ली, लेकिन छींक नहीं आ रही, तो क्या करें। ज़रा भी एहसास नहीं हो रहा कि छींक आने वाली होगी। मैंने 2 बार इसकी नोक जो है आगे से तोड़ ली है, और इसको तोड़ने के बाद जो है नोज पे टच हो रहा, तो मिर्ची लग रही है मुझे, बहुत ज़्यादा मिर्ची लग गई। बहुत ही ज़्यादा मिर्ची लग गई। आँख में भी चली गई मिर्ची की महक इसकी। कभी कभी ऐसा लग रहा है कि आने वाली है, फिर थोड़ी एक पल में जो है लग रहा है कि आने वाली है, फिर दूसरे पल में लग रहा है कि गायब हो गई। आ ही नहीं रही छींक। पता नहीं क्यों मुझे जैसे कभी सर्दी नहीं लगती, बिल्कुल भी नहीं। जैसे बहुत सारे लोगों को सर्दी में सर्दी लगती है ना, छींकें आती रहती हैं, तो मुझे नहीं आती। अब लगी बहुत तेज मिर्ची, छींक आने वाली अब। आंखों से आंसू निकल गया, लेकिन छींक नहीं आ रही गाइस, क्या करूं। छींक नहीं आ रहा है, लग रहा है कभी कभी कि आने वाली है, लेकिन नहीं आ रही।
नहीं आ रही, बिल्कुल भी नहीं। चैलेंज शायद मैं पूरा ना कर पाऊँ, लग तो ऐसे रहा है। एक ये लाल वाली मिर्ची है, अरे टूट गई है, तो इसे ट्राई करती हूँ मैं। ठीक रे, आजा चैलेंज पूरा कर ले। दो आ गई मुश्किल से, मुझे नहीं लग रहा था कि आएगी, लेकिन इस वाले से तो नहीं लग रहा था, इस वाले से आई थोड़ा। मुश्किल करके दो आई, अब तो शायद आएगी भी नहीं, पता नहीं कितनी देर में आएंगी, लेकिन जब तक छींक आएगी तब तक तो मेरी बहुत बुरी तरीके से मिर्ची लग गई है, आंखों से भी आंसू आने लग गए, क्योंकि मैंने जो है ये इसकी नोक जो है 2 बार इसे आगे से तोड़ रखा है और ऐसे नोज पे टच किया, तो बहुत ज़्यादा मिर्ची लग गई है। तो गाइस चैलेंज मैंने पूरा कर लिया, वैसे लग नहीं रहा था कि मैं चैलेंज पूरा कर पाऊँगी, एक बार पहले बनाई थी तब चैलेंज पूरा नहीं हुआ था, बहुत पहले, इसलिए मैंने नहीं डाली वो। लग रहा अब लगातार आएंगी। तो वीडियो ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर लेना, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।